हेलो एंड वेलकम गाइस। तो चलिए देखते हैं बेस्ट फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन्स अंडर रेस्ट 15,000। तो वॉशिंग मशीन दो प्रकार के होते हैं, टॉप लोड और फ्रंट लोड। हमने इस वीडियो में दोनों दोनों वॉशिंग मशीन्स को कवर किया है, टॉप लोड और फ्रंट लोड दोनों को कवर किया है। तो आपको इस लिस्ट में आपको LG, सैमसंग, गोदरेज, मीडिया, बॉस्क, ओनिडा जैसे ब्रांडों के वॉशिंग मशीन्स दिखेंगे। अगर आप मेट्रो एरिया में रहते हैं तो आप छोटे ब्रांड को भी प्रेफर कर सकते हैं, लेकिन अगर आप मेट्रो एरिया में नहीं रहते तो आप बड़े ब्रांड जैसे सैमसंग, LG, गोदरेज, बॉस यही ब्रांड लीजिए। तो चलिए देखते हैं। हम ये इसलिए बता रहे हैं क्योंकि बड़े ब्रांड का जो है नेटवर्क सर्विस अच्छा होता है, उन लोगों के सर्विस सेंटर सभी जगह में अवेलेबल होते हैं। और जो छोटे ब्रांड है उन लोगों के सर्विस सेंटर सभी जगह में अवेलेबल नहीं होता, सिर्फ मेट्रो एरिया में ही अवेलेबल होता है। तो आप ये देख के आप खरीदें। तो पहले है सैमसंग का 6.5 किलोग्राम टॉप लोड फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन। सैमसंग एक टॉप ब्रांड है और ये गुड क्वालिटी प्रोडक्ट के लिए जाना जाता है। ये वॉशिंग मशीन आपको 15,000 रुपीज़ में मिल जाएगी और इसका भी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया दिया है, तो आप वहाँ से बाय कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं इसके फीचर्स। तो फीचर्स में क्या क्या है, इसकी कैपेसिटी है 6.5 किलोग्राम और मशीन टाइप फुल्ली ऑटोमेटिक टॉप लोड मशीन है। स्पीड है 700 RPM। वॉश प्रोग्राम इसका सिक्स क्विक वॉश प्रोग्राम आता है, 6 प्रोग्राम आता है। प्रोग्राम कुछ इस प्रकार है, आप देख सकते हैं। ब्लैंकेट, जीन्स, इको ट्यूब क्लीन, डेलिकेट्स, सोप प्लस नॉर्मल। इसकी मोटर पावर है 350 वाट। वेट है 31 kg। 2 साल की वारंटी है और 2 साल की मोटर की भी वारंटी सेम है। सैमसंग ने इस मशीन में गूगल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया है। इस टेक्नोलॉजी की मदद से आप करे से करे दाग भी साफ कर सकते हैं। तो हमने इस वीडियो के लास्ट में इन सब वॉशिंग मशीनों का कंपैरिजन किया है, तो आप पूरा वीडियो देख लीजिए। तो यहाँ पे मैं रैंकिंग वाइज नहीं बता रहा हूँ। तो हमने यहाँ पे रखा है ओनिडा को। ओनिडा का 7.5 किलोग्राम फुल्ली ऑटोमेटिक टॉप लोड वॉशिंग मशीन। ये एक कॉम्पैक्ट साइज फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है जिसमें आपको अच्छे फीचर्स मिलते हैं और इसका बॉडी स्टेनलेस स्टील से बना हुआ है और इसका प्राइस है 15,000 रुपीज़। तो चलिए इसके फीचर्स देखते हैं। तो इसके फीचर्स है जीरो प्रेशर फिल टेक्नोलॉजी, जो आपके वॉशिंग मशीन को एक बेहतर लाइफ प्रोवाइड करता है। और ये तब भी चलेगा अगर वाटर का प्रेशर कम है। इसकी कैपेसिटी है 7.5 किलोग्राम। ये मशीन टॉप लोड है। स्पीड है 750 RPM। इसमें 10 वॉशिंग प्रोग्राम है। आपको नॉर्मल, हैवी, सॉफ्ट, स्टैंडर्ड, वूल, मिनी, चाइल्ड, ट्यूब क्लीन, एयर ड्राई, वाटर रिसाइकिल। आप अपने कपड़ों के हिसाब से इन वॉश प्रोग्राम को सिलेक्ट कर सकते हैं। इसमें मोटर पावर है 400 वाट का। इसका वेट है 33 किलोग्राम और वारंटी आपको दो साल की मिलती है, कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी, और 5 साल की मोटर में वारंटी मिलती है। तो इस मशीन का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो आप उधर से उस लिंक से जाके आप बाय कर सकते हैं। तो ये है गोदरेज का 6.5 किलोग्राम फुल्ली ऑटोमेटिक टॉप लोड वॉशिंग मशीन। ये मशीन 3-4 लोगों के परिवार के लिए उपयुक्त है। मशीन मशीन का बॉडी स्टेनलेस स्टील से बना हुआ है, जो इसके बॉडी को अच्छी सुरक्षा प्रदान करता है। तो चलिए जान सॉरी तो इसके फीच इसका प्राइस है 13,000 रुपीज़। तो चलिए जानते हैं इसके फीचर्स। तो फीचर्स में ऑटो बैलेंस फंक्शन। ऑटो बैलेंस फंक्शन आपके कपड़े की संख्या को कम करने के लिए सूचित करता है, ताकि कपड़े घूमने के दौरान उन्हें एक दूसरे के साथ उलझना ना पड़े। दूसरा फीचर है ऑटो रिस्टार्ट फंक्शन। ऑटो रिस्टार्ट फंक्शन में क्या होता है कि अगर आपकी घर में बिजली चली जाती है और जिस टाइम ये वॉशिंग मशीन चल रहा होता है, तो बिजली जाने के बाद जिस पॉइंट पे ये वॉशिंग मशीन रुका था उसी पॉइंट से फिर से चालू होगा। इसकी कैपेसिटी है 6.5 किलोग्राम। ये एक टॉप लोड वॉशिंग मशीन है।
स्पीड है 700 RPM, वॉश प्रोग्राम है सिक्स वॉश प्रोग्राम है, मोटर पावर है 450 वाट, और इसका वेट है 29.5 kg, और ये दो साल की वारंटी के साथ आता है। तो अभी यहाँ पे दिख रहा है एलजी का 6.2 किलोग्राम टॉप लोड फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन। एलजी एक बड़ा ब्रांड है इंडिया में, और इसका आफ्टर सेल सर्विस भी अच्छा है। ये वॉशिंग मशीन भी 3-4 फैमिली मेम्बर्स के फैमिली के लिए सुइटेबल है। अगर आप इसी ऐसे सेम फीचर्स की वॉशिंग मशीन मार्केट में ढूंढने जाए तो 2000 या 3000 छोटे ब्रांड में आपको कम मिलेगा, लेकिन यहाँ पे ब्रांड का फ़र्क है। एलजी एक हाई क्वालिटी प्रोडक्ट ऑफर करता है, और इसकी प्राइस है 16,000 रुपये। इसके फीचर्स है, कैपेसिटी है 6.2 किलोग्राम, ये एक टॉप लोड वॉशिंग मशीन है, स्पीड है 700 RPM, इसमें 10 वॉश प्रोग्राम है, मोटर है 350 वाट का, वेट है 33 kg, और ये 2 साल की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी और 10 साल की मोटर वारंटी के साथ आता है। यहाँ पे लास्ट में रखा है, और ये बेस्ट वॉशिंग मशीन है। इसका नाम है बॉस्क 6.5 किलोग्राम फुल्ली ऑटोमेटिक टॉप लोड वॉशिंग मशीन। इस मशीन में ख़ास बात है कि इसमें एक पावर ऑफ मेमोरी होता है। अगर घर में वॉशिंग मशीन को चलाते वक्त बिजली चली जाती है तब ये मशीन चल रहा होता है, तो जिस पॉइंट पे बिजली चली गई थी, बिजली आने के बाद फिर से उसी पॉइंट से ये वॉशिंग मशीन चालू होगा। तो इसका प्राइस है 15,000 रुपये। इसके फीचर्स की बात कर लेते हैं। इसका कैपेसिटी है 6.5 किलोग्राम, ये एक टॉप लोड फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, स्पीड है 680 RPM, इसमें आपको 8 वॉश प्रोग्राम मिलता है, कुछ इस तरह: डेली वॉश, डेलिकेट्स, जीन्स, इंटेंसिव बेडशीट, क्विक वॉश, ड्रम ड्राइंग। इसका मोटर पावर है 320 वाट, वेट है 34 kg, और ये 2 साल की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी, और आपको इसके मोटर पर 10 साल की वारंटी मिलता है। तो चलिए अभी वक्त है कंपैरिजन का। तो हम ये कंपैरिजन करेंगे इन टर्म्स ऑफ फीचर्स। तो फीचर्स के मामले में नंबर 1 पे हम रखते हैं गोदरेज की वॉशिंग मशीन को, और नंबर 2 में है ओनिडा। तो इन टर्म्स ऑफ ब्रांड वैल्यू, नंबर 1 पे है सैमसंग, नंबर 2 पे है गोदरेज, नंबर 3 पे एलजी, और नंबर 4 पे बॉस्क। तो ये रहा बेस्ट वॉशिंग मशीन ओवरऑल ऑल एस्पेक्ट्स। तो ये गोदरेज का 6.5 kg फुल्ली ऑटोमेटिक टॉप लोड वॉशिंग मशीन, इसकी प्राइस है 15,000 रुपीज़। तो ये मेरी लिस्ट में नंबर 1 पर है। इन सब प्रोडक्ट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो आप वहाँ से जाके बाय कर सकते हैं, और इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा।